मोहतरम दोस्तों अस्सलाम वालेकुम आज हम एक मशहूर किताब दो जखनामा के बारे में बात करेंगे अदब का यही खासा है कि इसमें इजहार राय की आजादी होती है इंसान के दिमाग में आने वाले जो अदबी ख्यालात होते हैं उनको सफे किरतास पर मुंतकिल करना असल अदब है इस अमल को शोर की राह भी कहते हैं जिसमें एक अदीब किसी जमानी और मकानी असराज से बलातर होकर अपने ख्याल को नहायत आजादी के साथ कलम के हवाले करता है रबीसन सिंह करबाल बंगाली जबान का मशहूर मुसनफ और अदीब है उन्होंने एक नावल लिखा जिसका नाम है दो जखनामा इस नावल की खास बात यह है कि यह रिवायत से ज़रा हटकर है और दो मशहूर अदीबों के दरमियान तबादला ख्याल या मुकालमा है इस किताब का अंग्रेजी और उर्दू में भी तर्जमा हो चुका है इस नावल में उर्दू के मशहूर शायर मिर्जा असदुल्ला खान गालिब और अफसाना निकार सदत हसन मन्टू आलम दोजख में एक दूसरे को अपने हाल से आगाह कर रहे होते हैं गालिब और मंटो में काफ़ी चीज़ें मुमासलत रखती हैं दोनों अदीब इंतहाई आज़ादी के साथ अपने ख्याल का इजहार करते थे और दोनों ने हंगामों का मुशाहिदा किया दोनों की ज़िंदगी में लाओबालीपन और बेपरवाही भी थी दोनों माशी जहनी और जिसमानी सतह पर एक परेशान हाल जिंदगी गुजारी दोनों अपने मासन को खातर में नहीं लाते थे ये चीज़ें दो जखनामाों में ज़ाहिर होती हैं नावल का बुनियादी मफरूज़ा यह है कि गालिब और मिंटो माह कलाम है और इस गुफ्तु का महल बक्ू आलाम बाला में जहनम का तबका है हर दो की सबानही तवसीला से इबारत ये मफरूज़ा एक तरफा अफसानवी और सकाफती वाक़ है इन दोनों मुनफरद शख्सियात को उनके अपने जमान मकान समेत उठाकर एक दूसरे के मुकाबल रखता हुआ ये बयानिया आगे चलकर चाहे जितना भी कारीन कयास मालूम होने लगे पहले पहल तो यकदम शशदर कर देता है अरे ये कैसे हो गया हमें इसकी खबर क्यों न हुई ऐसी चिंगारी भी अपने खाकिस्तर में थी पिछला मुतालिया जैसे कलम की जुनबिश से वसी होने लगता है एक नई समत में बढ़ने लगता है मंटू के जरिए से गालिब और गालिब के जरिए से मन्टू इजाफा शुदा नई में सामने आते हैं दोनों के मानी तर होने लगते हैं हैरत होती है और किसी कदर शर्मिंदगी भी कि इस मुनासिब मालूम होने वाला ताल्लुक इससे पहले ध्यान में ये बात क्यों नहीं आई इस इम्कान को तखलीकी उपज रखने वाले नावल निगाह ने पहचान लिया और इसे एक्टिवेट कर दिया और यूं एक नई हकीकत को मुस्तकम किया जो इससे पहले तस्वर का दर्जा नहीं रखती थी इस नावल में मिर्जा गालिब और मिंटो अपनी अपनी कबर से उठकर एक का तय करके एक दूसरे से महवे गुफ्तु हैं। गालिब अपनी दस्तान सुना रहे हैं कि वो कैसे आगरा से शाहजहान आबाद यानी दिल्ली पहुँचे गालिब का बचपन लड़कपन और जवानी के इश्क फाका मस्ती अठारह सतावन के हालात वाकत पेंशन के हसूल की तगुदो गालिब ये सारी दास्तान मिंटू को सुना रहे होते हैं याद रहे कि दोनों उदबा की दास्तानों के साथ साथ बेशुमार रंग रंग कहानियों से यह नावल भरा पड़ा है यूँ महसूस होता है कि जैसे कारी कोई अलिफ लैला पढ़ रहा है लेकिन ये कहानी शहरजाद नहीं सुना रही बल्कि गालिब और मिंटू सुना रहे हैं जिस दास्तान को मिर्जा गालिब जैसा शायर और मिन्टू जैसे अफसाना निगार सुनाए ज़रा सोचिए वो कितनी पुरलुत्फ होगी यह किताब 500 सफात पर मुश्तमिल है मरूफ शायर अफजल अहमद सैयद ने किताब के फ्लैप में लिखा है बेदिल ने फिर दोस्त को यह कह कहकर मुस्तरत कर दिया था कि वो जगह ही क्या जहाँ दिल किसी दर्द से न तड़पे रबीसन करबाल ने बजा तौर पर गालिब और मिंटू का आलम अतफ दो को करार दिया है दो में गालिब और मिंटू एक दूसरे को अपना अपना अफसाना सुना रहे हैं जो दिले बे दिमाग की गुफ्तु से भी नाजुक तर है गालिब और मिंटू की जिंदगियों के वो बहुत सारे किरदार जिनकी कुछ झलकियां कभी हमें उनकी तहरीर में नजर आई थी रबीसन करबाल के नावल में हमसे और करीब आ गए हैं। यहाँ गालिब की उमराव बेगम भी है उनके वालिद भी कल्लू दरोगा भी हैं, बहादुर शाह जफर भी विलियम फ्रेजर भी हैं और नवाब शमसुद्दीन भी गालिब की डोमनी भी है और एक महबूबा शायरा अलमुखल तुर्क भी मिंटू की तरफ देखें तो कौन है जो नहीं है लाहौर में अपने कृष्ण चंदर राजेंद्र सिंह बेदी बार अलीग के साथ बम्बे फिल्म इंडस्ट्री का तलिसमत सफिया और उसके साथ असम जिसे रबी सनकर बाल ने तकरीबन मंटू की महबूबा साबित कर दिया मोहतरम सामीन यह था एक किताब का जायजा अगर ये वीडियो आपको मुफीद लगी है तो बर करम लाइक कीजिए और अगर मुमकिन हो तो शेयर भी कीजिएगा बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़